दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलार्म के बारे में कि अगर आपने अलार्म सेट कर लिया है और उसे आप बंद करना चाहते हैं तो उसे आप कैसे बंद करेंगे। अगर एक बार अलार्म लग जाता है तो उसे आपने अगर डेली मोड में ऑन किया है तो वो डेली का डेली आपका बजता है और आपको डिस्टर्ब होता है। तो सुबह आप जल्दी उठ जाते हैं, आपकी नींद खराब हो जाती है, तो ऐसे में होता है कि आप बंद कर ले अलार्म को। कभी कभी होता है कि हमें अलार्म बंद करने की सेटिंग नहीं पता होती है, तो आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप अलार्म की सेटिंग कैसे करें, यानी अलार्म को आप कैसे बंद करें। सो गाइज, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास स्मार्टफोन है यानी एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट क्लॉक का फीचर होता है। क्लॉक का एक एप्लीकेशन होता है जिसमें आपको अलार्म कर सेट करने के लिए ऑप्शन मिलता है, या फिर अगर अलग से आपने अलार्म सेट लगाया है, अलार्म का एप्लीकेशन डाउनलोड किया है तो उसको इंस्टॉल कर देंगे तो आपका अलार्म बंद हो जाता है। फिर दूसरा तरीका है कि अलार्म जो आपका एप्लीकेशन होता है क्लॉक का, उसको आपको ओपन करना है। क्लॉक का एप्लीकेशन कुछ इस तरह का रहेगा, क्लॉक लिखा रहेगा और इस पर घड़ी का निशान बना रहेगा। इसको आपको ओपन करना है। यहाँ पे आपको स्टॉप वॉच भी मिल जाएगा, क्लॉक भी मिल जाएगा और यहाँ पे अलार्म भी सेट करने को मिल जाएगा। जैसे कोई अलार्म आपने सेट किया है और इस अलार्म को आपने जैसे सेट किया, इसकी एडिशनल सेटिंग में आप जाते हैं और यहाँ पर आपको डेली का ऑप्शन मिल जाता है। रिपीट में जैसे आपने डेली मोड किया, ऑन किया है और इस अलार्म को सेट कर दिया है तो ये अलार्म अब हमारा डेली बजेगा। दोस्तों ये 6 बजे हमारा डेली अलार्म ये बजेगा। तो दोस्तों इसको बंद कैसे करना है, आपको सिंपली कुछ नहीं, इस पर ही क्लिक कर देना है। जो यहाँ पर आपको इनब्लिप का ऑप्शन मिलता है इसको ऑन ऑफ करने का, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। अब यहाँ पे ऑफ जैसे ही करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है टर्न ऑफ वंस, यानी टुमारो के लिए आप बंद करना चाहते हैं या फिर आप हमेशा के लिए बंद करना चाहते हैं रिपीटिंग अलार्म। तो यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन चूज कर लेना है, तो ये हमेशा के लिए आपका एवरीडे ऑफ हो जाएगा। अगर आप इसको वंस ऑन करेंगे, अगर आप इसको एवरीडे में ऑन नहीं करते हैं, जैसे इसकी एडिशनल सेटिंग में आप जाते हैं और इसकी एवरीडे ना करके आपने इसको कस्टम किया है और कस्टम में कोई एक डे आप चूज कर लेते हैं। यहाँ पर जैसे कस्टम हम इसको चूज कर लेते हैं, आप मंडे को हम चूज करते हैं, तो यहाँ पर जब इसे हम सेटिंग कर देते हैं और इसको बंद करेंगे तो यहाँ पर हमारा ये मांगेगा कि टर्न, या फिर यहाँ पर एक दिन के लिए बोला जाएगा और यहाँ पर रिपीटिंग अलार्म, इसको हमको बंद कर देना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपने जो अलार्म सेट किया है उसे आप बंद कर सकते हैं। आप अगर हमेशा के लिए बंद करना चाहते हैं तो हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं, या फिर आप पर्टिकुलर डे के हिसाब से बंद करना चाहते हैं तो डे के हिसाब से भी बंद हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह नॉलेजेबल एंड यूजफुल वीडियो लाता रहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।